औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपना गोट फार्म की तरफ से खुश आमदीद। नाज़रीन देख सकते हैं ये एक बकरी है जो मक्की चीनी और दोगली नस्ल की बकरियों में से क्रॉस है। ये तीसरा सुआ है। ये अभी गभण है, प्रेग्नेंट है। तो दांतों में ये 6 दांत है। तो माशाल्लाह इसका फेस नकोड़ा भी चेक कर सकते हैं और सींग भी चेक कर सकते हैं। चिपटे सींग हैं, गोल नकोड़ा है माशाल्लाह। कान भी बड़े चिपटे हैं, लंबे हैं। तो माशाल्लाह हाइट भी अच्छी है। ये अभी 4 माह 15 दिन निकाल चुकी है। तो माशाल्लाह ये सोने के करीब है। देख सकते हैं नाज़रीन, माशाल्लाह बहुत ही अच्छी बकरी है ये, देख सकते हैं। माशाल्लाह जी, थोड़ा आगे करें, आगे। माशाल्लाह जी बहुत ही आगे है, बेहतरीन माशाल्लाह। ये अभी तैयार है सोने के, तकरीबन 3 बच्चे देती है। वेलकम, ओके बाय।